गाइस मुझे तो शक्तिमान की हेल्प लेनी पड़ेगी। चलो शक्तिमान, तो और तुझे मिट्टी में किसने गाड़ दिया? ओ नो नो नो, चलो तुम, चलो हेल्प करो बेबी का, हेल्प करो हेल्प करो, चलो। और सारे जंगली जानवरों को बहुत मारो मारो, ढिशुम ढिशुम। वाह बहुत अच्छे, वाह। और सारे जंगली यहाँ भी है, इसे भी मारो, ढिशुम ढिशुम, बहुत अच्छे। और इसे भी मारो गाइस, इसे भी मारो। वाह, थैंक यू स्पाइडरमैन, बहुत अच्छे, वाह। ओ नो, और तुझे उल्टा किसने कर दिया? चलो तुझे हम सीधा करते हैं पहले। वाह, और ये क्या? नो नो नो, मुझे तो बेबी की हेल्प करनी पड़ेगी दोस्तों। चलो चलो गाइज, हम बेबी को उठाकर यहाँ रख देते हैं। वाह, और यहाँ भी बेबी है, इसे भी उठाकर हम यहाँ रख देते हैं। वाह, और ये देखो दोस्तों, हमारे पास दो प्यारा प्यारा बेबी है। ओ नो ओ नो, वो इसका गर्दन तो हमें इसमें ज्वाइन करना पड़ेगा, नहीं तो बेबी बेबी को तो बहुत दिक्कत होगा। चलो गाइज, हम इस गर्दन को पहले इसमें ज्वाइन कर देते हैं। वाह, चलो कर देते हैं, बहुत अच्छे। ये गाइस देखो, हमने बेबी के गर्दन को इसमें ज्वाइन कर दिया है। वाह, और यहाँ एक और बेबी है। चलो गाइस, इस बेबी को भी, इस गर्दन को हम ज्वाइन कर देते हैं। चलो बेबी, वाह, तुम लोग तो बहुत प्यारे लग रहे हो। वाह, देखो गाइस, हमने बेबी को ज्वाइन कर दिया है। वाह, और ये क्या, इतने सारे जंगली जानवर? नो नो, ओ नो, यहाँ तो एक और बेबी है, और इसका शरीर कहाँ गया? माय गॉड, देखना पड़ेगा। ओ नो, इसका शरीर तो यहाँ है। चलो गाइस, हम पहले इस बेबी को यहाँ खड़ा कर देते हैं। वाह, और ये इसका गर्दन है। नो नो, इसे इसमें सेट कर देते हैं। वाह, बहुत अच्छे। और तुम्हारा कपड़ा कहाँ गया? नो नो, तुम्हारे ऊपर तो कपड़ा नहीं है। और ये क्या? वाह दोस्तों, ये देखो, यहाँ भी दो दो बेबी है। मुझे तो लग रहा है छोटू की मम्मी और डैडी है। वाह, और गाइस, मुझे तो इन सभी जंगली जानवरों को जंगल भेजना पड़ेगा। इसके लिए तो मुझे एक गाड़ी की, एक व्हीकल्स की मदद लेनी पड़ेगी। चलो गाइस, देखते हैं यहाँ पे कुछ है क्या। वाह, देखो गाइस, वाह, मुझे तो एक एक डंपर ट्रक दिख रहा है गाइस, और मुझे तो इसकी हेल्प लेनी पड़ेगी। चलो डंपर ट्रक, तुम आ जाओ आ जाओ आ जाओ। और वे इतने सारे जंगली जानवर, चलो इसे उठाओ और इसमें मैं दाखिल। और चलो दोस्तों, इतने सारे जंगली जानवरों को मैं इस गाड़ी में लाद देता हूँ और इसे जंगल की ओर ले जाऊँगा। चलो बहुत अच्छे। ये क्या? नो नो, यहाँ तो टाइगर है, मुझे इसे भी इसमें रखना पड़ेगा। देखो दोस्तों, इतने सारे जंगली जानवर। चलो चलो, तुम भी चलो, तुम भी चलो, तुम भी चलो, बहुत अच्छे। ये देखो गाइस, कितने सारे जंगली जानवर है। वाह, और सभी को जंगल भेजना पड़ेगा। गाइस, हमने फाइनली इसमें लोड कर दिया है। जाओ ट्रक, जाओ, तुम सारे को जंगली जानवर लेके जाओ, जाओ सभी को जंगल में लेके जाओ। बहुत अच्छे। ओ नो, ओ माय गॉड, और यहाँ क्या है दोस्तों? वाह, मुझे तो यहाँ एक डोरेमोन दिख रहा है। और ये क्या? ये तो एक रैबिट है, जिसे चूहा बोलते हैं। वाह, और यहाँ भी एक डोरेमोन है। नो, ओ नो नो नो, यहाँ क्या है? माय गॉड, ये क्या है? वाह, ये तो मुझे बेबी का मिल्क दिख रहा है। बहुत अच्छा। ओ नो, और बेबी कहाँ गया? बेबी तो यहाँ नहीं है, उसका मिल्क यहाँ है, पर बेबी कहाँ गया? ओ माय गॉड, मुझे तो देखना पड़ेगा। गाइस, यहाँ कुछ ऊंचा ऊंचा है, मुझे इसकी खुदाई करनी पड़ेगी। चलो मैं खुदाई करता हूँ। चलो चलो, करो खुदाई, करो खुदाई, करो खुदाई, करो खुदाई, करो। ओ नो, यहाँ कुछ है। माय गॉड, यहाँ कुछ है, मुझे देखना पड़ेगा इसमें क्या है। नो नो नो, यहाँ तो मुझे बेबी लग रहा है। ये देखो गाइस, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ नो, ओ नो। गाइस, मुझे तो यहाँ सच में बेबी मिला। ओ माय गॉड, चलो इस बेबी को भी यहाँ रख देते हैं। और यहाँ भी एक छोटा सा बेबी है, मुझे भी इसको यहाँ निकालना पड़ेगा। माय गॉड, और तुम दोनों को किसने मिट्टी के अंदर गाड़ दिया? नो नो, ओ माय गॉड, और ये क्या? मुझे तो बेबी को मिल्क पिलाना पड़ेगा। चलो बेबी, तुम मिल्क पी लो। वाह, बहुत मीठा मिल्क है, बहुत अच्छे, तुम लोग बहुत अच्छे हो। वाह, मुझे बहुत क्यूट लगे। और डोरेमोन, तुम लोग को बेबी की हेल्प करनी पड़ेगी। तुम लोगों ने बेबी को हेल्प क्यों नहीं किया? चलो तुम लोग बेबी को ढोल बजाओ और बेबी को मनोरंजन दिखाओ। बहुत अच्छे, चलो ढोल बजाओ, ढोल बजाओ, ढोल बजाओ। वाह वाह, ये देखो गाइस, कितना प्यारा डोरेमोन ढोल बजा रहा है। वाह बेबी, बहुत प्यारा। चलो तुम लोग देखते रहो, डोरेमोन का डांस देखो, बहुत अच्छे। और देखते हैं गाइस, यहाँ क्या क्या मिलता है। अरे नहीं नहीं नहीं, ओ नो, यहाँ क्या है? माय गॉड, यहाँ तो मुझे एक रेलवे का ट्रैक दिख रहा है। ओ नो, और रेलवे का ट्रैक पे ये क्या हो रहा है दोस्तों? माय गॉड, ये तो मुझे ट्रेन दिख रहा है। ये देखो गाइस, कितना प्यारा ट्रेन है। वाओ, चलो इसको ऑन कर देते हैं। ये देखो गाइस, हमने इसे ऑन कर दिया, बहुत अच्छे। लेकिन ट्रेन क्यों नहीं चल रहा? ओ नो नो नो, और ये क्या? माय गॉड, मुझे तो यहाँ हाल्क दिखा। ओ नो, और इन सबों को उल्टा किसने कर दिया? माय गॉड, ये देखो,
इसे भी उल्टा कर दिया गया है। बट किसने किया? ये देखो यहाँ भी जंगली जानवर। नो नो नो, मुझे तो यहाँ इसे सब इन सभी जंगली जानवरों को यहाँ से भी जंगल भेजना पड़ेगा। और ये क्या, वाह गाइस देखो यहाँ तो एक ट्रॉली है। चलो एलिफेंट वाले ट्रॉली से हम पीछे करते हैं। चलो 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 चलो, वाह बहुत अच्छे। और गाइस मुझे इस ट्रॉली पे इन सभी जंगली जानवर को लोडिंग करना पड़ेगा। चलो हम लोडिंग कर देते हैं। वाह देखो देखो देखो, हमने लोडिंग कर दिया, बहुत अच्छे। जाओ एलिफेंट और अपने मित्रों को जंगल ले जाओ, जाओ जाओ जाओ, बहुत अच्छे। और मुझे गाइस मुझे तो इनकी हेल्प करनी पड़ेगी। चलो हम इसे इनकी बाइसिकल पे बैठा देते हैं। वाह बहुत अच्छा लग रहा है। और चलो तुम भी अपनी बाइसिकल पे बैठ जाओ। वाह बैठ जाओ बैठ जाओ, बहुत अच्छे। और तुम भी अपने साइकिल पे बैठ जाओ। वाह ये देखो गाइस, हमने इन सभी को बाइसिकल पे बैठा दिया है। मुझे तो बहुत प्यारा लगा। गाइस ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दिया करो और हमारे बेबी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो में।